आइसलैंड की बर्फीली झील में तोता और उसका बच्चा मस्ती से नहा रहे थे। लेकिन ठंड इतनी लगी कि बच्चे को बुखार हो गया। तोता दवा लाया पर असर नहीं हुआ। फिर वो हॉस्पिटल से इंजेक्शन लाया और बच्चे को लगाया। कुछ ही दिनों में बच्चा फिर से उड़ने लगा। अब दोनों रोज बर्फ पर खेलते हैं। तोते की हिम्मत के लिए एक लाइक तो बनता है।